दोस्तों अगर आपको कॉलेज में एडमिशन लेना हो या फिर दूसरी कोई स्टडीज़ करनी हो तो उसके लिए जीकास पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है तो ये कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं उसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे चलो अब बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं स्टार्ट दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल या फिर क्रोम ब्राउजर में जाना है और सर्च करना है जिकास रजिस्ट्रेशन उसके बाद आपको इस वेबसाइट गुजरात कॉमन एडमिशन सर्विस यानी कि जिकास पर क्लिक करना है दोस्तों अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा उसमें ऊपर की ओर देखो ये दो ऑप्शन दिए हुए हैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड और अप्लाई नाउ तो हमें अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है ऑलरेडी रजिस्टर्ड पर क्लिक नहीं करना है हमें हमें अभी अप्लाई करना बाकी है एक बार हम अप्लाई कर लेंगे उसके बाद हम ऑलरेडी रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो अभी हम क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पर अब दोस्तों आपको ऐसा एक इम्पोर्टेंट मैसेज आएगा एक तरह की चेतावनी है ये इसमें कहा गया है कि अगर आप अंडर ग्रेजुएशन में स्टडी करने के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो उसकी लास्ट डेट है दो जून और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन में स्टडी करने के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो उसकी लास्ट डेट है तीन जून तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद अच्छे से समझने के बाद जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर दीजिए नहीं तो आपका एडमिशन नहीं होगा और अगर आपके किसी दोस्त या फिर किसी जान पहचान वाले का रजिस्ट्रेशन करना बाकी है तो इस वीडियो को उन तक शेयर करें जिससे उनका रजिस्ट्रेशन हो जाए और वो स्टडी कर सके तो अब हम इस मैसेज को कर देते हैं क्लोज उसके बाद आपको यहाँ पर कौन सा कोर्स सिलेक्ट करना है वो फिल कर लो आपका नाम आपकी बर्थडे आपकी कैटेगरी जनरल ओबीसी एसटी, जिस भी कैटेगरी से आप आते हो वो चूज़ करना है फिर आपका जेंडर मेल फीमेल जो भी हो वो चूज करना है फिर ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर डालना है दोस्तों याद रहे आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वो ही देना है जो चल रहा है क्योंकि उस पर एक ओ आएगा अब आपको गेट ओ पर क्लिक करना है अब जैसे ही आप क्लिक करोगे आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक ओ आएगा जिसे आपको आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें फिल करना है उसके बाद आपको सबमिट करना है दोस्तों अब आप जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके ईमेल पर या फिर मोबाइल नंबर पर जीकास की ओर से एक यूजर नेम और पासवर्ड दिया जाएगा अब इस यूजर नेम और पासवर्ड से हम लॉग हो सकेंगे अब हमें वापस आना है बैक टू लॉग पर क्लिक करके अब हमें जिकास की ओर से जो यूजर नेम और पासवर्ड दिया गया है उसको इसमें फिल करके साइन इन करना है उसके पहले देखो दोस्तों हमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए ये सारे स्टेप करने पड़ेंगे क्विक रजिस्ट्रेशन फिर प्रोफाइल क्रिएशन एकेडमिक डिटेल्स चॉइस सिलेक्शन एप्लीकेशन पेमेंट प्रीव्यू एप्लीकेशन और लास्ट फाइनल सबमिट तो ये सब स्टेप पूरे करके हम अपना रजिस्ट्रेशन डन करेंगे तो चलो हम यूजर नेम और पासवर्ड डालकर साइन इन कर देते हैं अब हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा इसमें हमें जो भी इंफॉर्मेशन मांगी है वो फिल कर देनी होगी उसके बाद हमें नीचे ये जो प्रोफाइल है उस पर क्लिक करना है अब इसमें दोस्तों आपको आपकी बेसिक डिटेल्स ऐड करनी होगी उसके बाद यहाँ पर आपको आपका फोटो और यहाँ आपकी सिग्नेचर की फोटो अपलोड करनी है फिर नीचे आपका एड्रेस मांगा है तो आपको वो भी फिल करना पड़ेगा अब नीचे ये जो परमानेंट एड्रेस डिटेल्स है उसमें क्या करना है अगर आपने ऊपर जो डिटेल्स दिया है वही आपका परमानेंट एड्रेस है तो आपको सिर्फ यहाँ पर टिक करना है फिर एक बार सब इंफॉर्मेशन चेक करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करें। उसके बाद एक नया पेज ओपन होगा जिसमें आपने जो भी किया हो एच एस सी या फिर डिप्लोमा उसको सिलेक्ट करके एच एस सी डिटेल्स या फिर डिप्लोमा डिटेल्स फिल करनी होगी याद रखना दोस्तों यहाँ पर टेंथ स्टैंडर्ड की इंफॉर्मेशन नहीं फिल करनी हमें फिल करनी है ट्वेल्व स्टैंडर्ड की डिटेल्स यह आपकी एच एस सी या फिर डिप्लोमा आपने जो भी किया हो उसकी मार्कशीट भी अपलोड करनी पड़ेगी अब ये सब इंफॉर्मेशन देने के बाद जैसे ही हम नीचे स्क्रॉल करेंगे हमसे स्टैंडर्ड टेन की डिटेल्स मांगी जाएगी तो जैसे हमने स्टैंडर्ड ट्वेल्व की डिटेल्स फिल की है उसी तरीके से स्टैंडर्ड टेन की डिटेल्स भी फिल कर लेंगे उसके बाद नीचे जो अटैचमेंट है उसमें स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट कंपलसरी है उसको हमें अपलोड करना पड़ेगा इसके अलावा इसमें से आपके पास जो भी सर्टिफिकेट हो उसके आगे ये जो बॉक्स है उस पर क्लिक करके उस सर्टिफिकेट को आप अपलोड कर सकते हो अब दोस्तों इस पेज में हमने जो भी इंफॉर्मेशन फिल की है उसको एक बार चेक कर लेनी है ताकि कोई गलती हो गई हो तो वो सही हो जाए अब चेक करने के बाद नीचे दिए गए सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे अब अगला पेज जो ओपन होगा उसमें हमें कौन सी यूनिवर्सिटी चूज करनी है वो बताना होगा अब ये कोर्स और यूनिवर्सिटी नेम ये सब फिल करके हमें राइट साइड आना है यहाँ हमें अप्लाई फॉर्म में यूनिवर्सिटी और कॉलेज को सिलेक्ट करके फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है उसके बाद पेमेंट का पेज ओपन होगा उसमें यू भी दिया हुआ है जिससे आप गूगल पे पे या फिर किसी और यू से पेमेंट कर सकते हो अब पेमेंट कितनी होगी तो दोस्तों पेमेंट होगी थ्री हंड्रेड रुपये की तीन सौ की होगी वो पेमेंट अब अगर आपका पेमेंट सक्सेस हो गया हो तो नीचे डाउनलोड रिसीप ऐसा लिखा हुआ आएगा और अगर डैशबोर्ड में पेमेंट पेंडिंग दिखा रहा है तो आपको पेमेंट स्टेटस के आगे जो रिफ्रेश बटन दिया गया है उस पर क्लिक करना है ताकि जो पेंडिंग पेमेंट दिखा रहा है वो डन हो जाए अब पेमेंट होने के बाद हम लास्ट स्टेज पर है हम यानी कि ये जो प्रोसेस हो रही है वो हम नहीं लास्ट स्टेज में तो अब अगला लास्ट एंड फाइनल स्टेज आएगा फाइनल सबमिट अब फाइनल सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज ओपन होगा जिसमें आपको प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करके आपने अभी तक जो भी डिटेल्स फिल की है उसको एक बार चेक करना है उसके बाद आई एग्री वाले बॉक्स पर क्लिक करके फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है इस तरह से अब हमारी ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस खत्म हो गई दोस्तों अब आपने तो ये रजिस्ट्रेशन करना सीख लिया मगर अभी भी आपके किसी फ्रेंड का या फिर किसी जान पहचान वाले का ये जिकास पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना बाकी है तो उस इंसान तक ये वीडियो जरूर पहुंचाए ताकि उसका एडमिशन हो सके शुक्रिया